بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله الله أكبر. فإن تولوا فقل حسبي الله لا لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم سبحان الله قاري صاحب الله افتح علي الله اكبر بارك الله تعالى في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ناظرین مکرم السلام علیکم رحمت ساحر میں ARYQ TV پر داتا کی نگری لاہور سے آپ کا میزبان صفدر علی محسن حاضر خدمت ہے ناظرین ہماری آج کی پاکیزہ نشست کا عنوان اللہ رب العزت کی پاکیزہ شانوں میں سے ایک بڑی عالی مرتبت صفت ہے آج کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ کی شان سمدیت جب ہم اللہ رب العزت کی شان سمدیت کا بیان کرتے ہوئے اللہ الصمد کہتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات اول سے آخر تک از خود موجود ہے وہ بے نیاز اور سب سے فائق ہے جبکہ باقی تمام اشیاء اور مخلوقات اپنے وجود کے لیے اللہ رب العزت کی محتاج ہیں جب ہر کسی کا وجود ذات باری کا محتاج ہے تو یہ یقینی بات ہے کہ اس وجود کی جملہ صفات اور کمالات بھی ذات باری کا محتاج ہی ٹھہریں گے حق تعالی اپنی ذات صفات اور کمالات کا از خود مالک ہے جبکہ باقی تمام مخلوق کے سلسلہ میں رب کریم کی محتاج اور دست نگر ہیں الغرض اللہ رب العزت کی جتنی بھی صفات ہیں وہ بغیر کسی حاجت کے ہیں جبکہ ہماری جملہ صفات اس کی عطا کردہ اور اس کی بخشی ہوئی ہیں پروردگار کی صفات اور اس کے کمالات اس کے حال اور شان کے مطابق ہیں جبکہ مخلوق کی جملہ صفتیں ہمارے حسب حال ہوتی ہیں ناظرین جب ہم اللہ رب العزت کی بے نیازی کا ذکر کرتے ہیں تو کچھ لوگ اس غلط فہمی کا شکار بھی ہو جاتے ہیں کہ شاید اللہ رب العزت اپنے بندوں سے بالکل ہی بے تعلق ہوتا ہے کلام مجید میں اللہ الصمد کہہ کر یہی وضاحت دی گئی ہے کہ بے شک اللہ ہے تو سب سے جدا وہ ہے تو سب سے الگ وہ بے نیاز بھی ہے وہ ہمتا اور یگانہ بھی ہے مگر وہ ایسا صمد ہے جو سب کی دستگیری بھی کرتا ہے اور سب کی خبر گیری بھی کرتا ہے وہ سب کے لیے پناہ کی چٹان بھی ہے اور ساری مخلوقات کا نگہبان بھی وہ سب کا مرجع و ماوا بھی ہے اور سب کا فریاد رس بھی اللہ رب العزت کی شان سمدیت کے ذیل میں آج انشاءاللہ بہت سارے علم و حکمت کے موتی اس نشست میں ہم سمیٹنے کے قابل ہو جائیں گے آئیے بڑھتے ہیں آج کی معزز مہمانوں کے خیر مقدم کی طرف اللہ کی شان سمدیت کا ذکر کرتے ہوئے ہی آج کی نشست کو اوپن کیا ہے جناب قاری محمد رفیق نقشبندی نے السلام علیکم وعلیکم السلام بہت خوبصورت اور بہت اچھے لحن میں آپ نے آغاز کیا ہمیشہ کی طرح اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے آمین خیر اور نیکی کا پیغام دینے والی بڑی زیوقار شخصیت میری مراد مفتی محمد طاہر تبسم قادری سے ہے السلام علیکم وعلیکم السلام آج کی نشست پہ ایک چھٹی کے بعد پھر خیر مقدم ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے عرض وطن کے نوجوان اسکالر اللہ رب العزت نے انہیں بہت خوبصورت لہجہ بھی عطا کیا ہے اور یہ بھی نیکی اور خیر کی تبلیغ کے ہر کام میں ہمیشہ شامل حال رہتے ہیں بہت ساری نشستوں میں ہمیں ان سے ملاقات کا شرف ہوتا رہتا ہے گیریجن یونیورسٹی لاہور کے شعبہ علوم اسلامیہ کی بڑی باوقار شخصیت ہیں ڈاکٹریٹ کے طالب علم بھی ہیں اور بڑی خوبصورتی سے اپنا پیغام اپنے ناظرین اور سامعین کی نظر کرتے ہیں میری مراد علامہ حافظ عرفان اللہ سیفی صاحب سے السلام علیکم وعلیکم السلام حافظ صاحب آپ کا بھی خیر مقدم آج کی شہری کی اس نشست میں جزاک اللہ آپ کے ساتھ تشریف فرما عرض وطن کے عالمی شہرت یافتہ سراخان رسول بلبل باغ فرید جناب الحاج شہباز قمر فریدی السلام علیکم شہباز بھائی آپ کا بھی خیر مقدم اور شہباز بھائی کے ساتھ ان کی ٹیم کے خوشبخت جوان جناب منور حسین بابر علی عمر فرید اور ذیشان فرید آپ سب اب آپ کا بھی خیر مقدم حمد باری تعالیٰ سے پروردگار کے ذکر سے اس کی شانوں کا اظہار کرتے ہوئے آغاز کرتے ہیں شہباز بھائی سے گزارش کروں گا کہ حمد باری تعالیٰ کا نغمہ اس کا آغاز کریں مولا سارے کہند تیرا تیرا تے میں بھی آنکھاں تیرا تیرا تے مولا کچھ نہیں کد تھی کڈ میرا کر دے کرم رب سائیاں کر دے کرم رب سائیاں کر دے کرم رب
दे करम रब साईं सदका हसन हुसैन दा मौला चोली दे विच पा दे सदका हसन हुसैन दा मौला चोली दे विच पा दे दर तो कोई खाली न जावे ऐसा करम कमा दे सुभान अल्लाह शहबाज भाई क्या खूबसूरत आगाज़ है। हमद बारी ताला से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम की निदा सदा और इस्तेगासा अल्लाह तमाम करम हम पर अर्ज़ा फरमाए। इसी दुआ पर आमीन कहते हुए रहमत सहर में हम बढ़ रहे हैं पहले वक्फे की जानिब। जी नाज़रीन आपका खैर मकदम है। रहमत सहर में दाता की नगरी लाहौर से ये पाकीज़ा नशीर साहब मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इब्तदाए रमज़ान से रोशनी का नूर का आगही का उजाले का ये सफ़र जारी है और इंशाअल्लाह इख्तिताम रमज़ान तक जारी रहेगा। आज की पाकीज़ा नशिस्त जिसका कारी साहब ने भी कुल हुवल्लाहु अहद से आगाज़ किया अल्लाह की शान समदियत आज हम इसको समझेंगे और इंशाअल्लाह बड़ी कीमती नशिस्त होगी आज की ये भी हमें बड़ी उम्मीद है। आगाज़ करते हैं मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी से। मुफ्ती साहब क़िबला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज़ है ये लफ्ज़ कमोबेश हर बंदे की ज़ुबान पर होता है और मेरे ख्याल एक दिन में भी शायद करोड़ों मरतबा इस जुमले का पूरे आलम इस्लाम में इजहार होता हो। तो अल्लाह की बेनियाजी को समझने के लिए ही हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि वो कैसा बेनियाज है किस तरह का बेनियाज है इसी से आगाज़ कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बादु फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सफदर साहब बेनियाज का ही अरबी में तर्जुमा अस्समद है सही जो सूरह इखलास की दूसरी आयत में अभी कारी साहब ने तिलावत किया और कुरान पाक में सिर्फ इसी एक मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला का ये सिफाती इस्म शरीफ आया किसी और जगह पर नहीं आया। ये भी तखस्सुस हो गया इसी ये भी इसका इख्तिसास तखस्सुस और अस्समद का आम जुबान में तर्जुमा यही किया जाता है कि इसका माना है बेनियाज और इस पर बहुत सारे सवालात भी होते हैं। एक बड़ा लतीफ वो सवाल उठता है जो आपने अपने इंट्रो में कहा कि और बड़ी शानदार बात थी उस पर वजाहत क्लैरिफिकेशन ज़रूरी है
कि कहा जाए कि जनाब अल्लाह तबारक व ताला मखलूक को बना के माजल्ला फारिग हो गया, ला ताल्लुक हो गया, तो ये माना नहीं है अस्समद का और बेनियाज का। सबसे पहली तफसीर कुरान की, सबसे औला तफसीर वही होती है जो कुरान से की जाए। दुरुस्त। अब अस्समद का माना क्या है, इसी सूरह मुबारका में जो सूरह इखलास सूरह तौहीद कहलवाती है, इसमें इससे जो पहला लफ्ज है वो भी समदियत का माना बयान कर रहा है, जो बाद वाले अल्फाज हैं वो भी समदियत का माना बयान कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। और इसमें इसकी तरफ भी आपने इशारा किया था, पहले आया ना कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह, तो इसमें जलालत जो मजकूर हुआ, ये इसमें जलालत ने खुद बेनियाजी का माना मुतय्यन कर दिया। वो कैसे, वो ये है कि इसमें जलालत लफ्ज अल्लाह जो अल्लाह का जाती नाम है, इसकी टेक्निकल डेफिनेशन ये है, अल्लाह आलम लिज़ातिल वाजिबिल वजूद अल मुस्तजमेल जमीय सिफातिल कमाल। अल्लाह अकबर। अल्लाह है ही नाम उसी जात का जो वाजिबुल वजूद हो और तमाम सिफात कमाल की जामे हो, जो वाजिबुल वजूद हो। आपने ये लफ्ज कहा था, अल्लाह तबारक व ताला अपने वजूद में किसी का मोहताज नहीं। दुरुस्त। बल्कि इससे आगे की बात यह है कि एक होता है वाजिबुल वजूद, एक है मुमकिनुल वजूद। क्या कहने, अल्लाह है वाजिबुल वजूद, पूरी कायनात है मुमकिनुल वजूद, और मुमकिनुल वजूद का मतलब है उसका होना या नद होना दोनों बराबर है, और वाजिबुल वजूद वो होता है जिसका होना जरूरी है और ना होना मुहाल है, उसका अदम मुहाल है। तो जब वो वाजिबुल वजूद है तो इसका मतलब यह है कि वो अपने वजूद में कायनात में से किसी का मोहताज नहीं है। जब मोहताज नहीं है तो नियाजबंदी किस बात की, फिर वो बेनियाज है, और पूरी कायनात मुमकिनुल वजूद है तो वो अपने वजूद में वाजिबुल वजूद की मोहताज है। जब मोहताज है तो वो बेनियाज नहीं है। और दूसरा हजरत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो अजीम कारी कुरान और अजीम साहबी रसूल हैं, तो वो उनसे जब पूछा गया कि जी यह समद का माना क्या है, तो कहा असमद का माना लम यलिद व लम यूलद। असमद का माना है लम यलिद, अगली आयत में लम यलिद व लम यूलद, या ना वो किसी की औलाद है ना उसकी कोई औलाद है। कहा यह है बेनियाजी का मतलब कि जब बंदा किसी की औलाद होता है और उसकी औलाद होती है, तो कभी माँ बाप औलाद के मोहताज होते हैं, कभी औलाद माँ बाप की मोहताज होती है। जहाँ एहतियाज होता है वहाँ नियाजमंदी होती है। अल्लाह इससे पाक है, लिहाजा एहतियाजी से भी पाक है और नियाजमंदी से भी पाक है, वो बेनियाज है और असमद है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाफिज़ साहब हमेशा की तरह बहुत खूबसूरत बुनियाद फराहम कर दी हमें मुफ्ती साहब ने गुफ्तगू के लिए, के लफ्ज़ समद की, असमद की तशरी बड़े अच्छे तरीके से बयान फरमा दी, और कुरान से कुरान की तफसीर जो है ये सबसे अहम और औला हुआ करती है, वहीं से हमारा आगाज़ हो गया। अब मुझे आपसे अर्ज़ ये करना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज है, उसकी बेनियाजी की शान के बावजूद ये आलम है कि जब वो फरमाता है कुन फयकून, वो काम हो जाता है, तो अगर उसकी बेनियाजी का आलम ये है कि जो फरमाता है वो हो जाता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान के हवाले से आप क्या फरमाइए। सुभान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया आपका, क़िबला मुफ्ती साहब ने बहुत खूबसूरत आगाज़ फरमाया है। अल्लाह ताला के जितने भी कमालात हैं, जिस तरह अल्लाह की अपनी ज़ात बेनियाज है, अल्लाह ताला की सिफ़ात और अल्लाह के कमालात भी बेनियाज है। दुरुस्त। यानी अल्लाह अपनी कमालात में भी बेनियाज है और अपनी सिफ़ात में भी बेनियाज है, और उसकी सिफ़ात भी लामुतनाही हैं और उसके कमालात भी लामुतनाही हैं। दुरुस्त। लौकान अलबहर मिदादल कलिमात रब्बी लनफिद अलबहर क़ब्ल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। कायनात के समंदर स्याही बन जाएं और दरख्त कलम बन जाएं और अल्लाह की शानें लिखने शुरू हो जाएं, तो सब ख़त्म हो जाएगा, और इस जैसे और भी आ जाएं तो अल्लाह तक कमालात ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह हू अकबर। तो ये एक शान बेनियाजी ये भी है कि हम किसी भी चीज़ को बनाने के लिए, हम उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के मोहताज होते हैं, हम उसके लिए ज़रूरियात के मोहताज होते हैं, जो चीज़ उसको कमाल तक पहुँचा उसके मोहताज होते हैं। अल्लाह तबारक व ताला को इस चीज़ की कोई हाजत नहीं है। बस इज़ा अराद शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून, उसका इरादा है, या बस उसने इरादा फरमा लिया और फरमाया कुन हो जा, तो बस वो चीज़ बारज़ वजूद में आ जाती है। आप देखिए कायनात
नीलगु आकाश, ये सहरा समंदर और सरसब्ज व शादाब दरख्त। अब एक एक चीज़ तो देखते जाएं तो हम हैरान होंगे अल्लाह की कारीगरी। और अल्लाह ताला को ये सारी चीज़ें बनाने में किसी की ज़रूरत नहीं पड़ी, किसी की हाजत नहीं हुई, बस उस मालिक ने फरमाया हो जा और ये सारी चीज़ें हो गई। इसी तरह कायनात की सारी चीज़ें। और फिर जब सारी चीज़ें बन गई हैं और सारी चीज़ें चल रही हैं और अब भी अल्लाह तबारक व ताला को किसी की कोई हाजत नहीं है, अल्लाह ने ड्यूटियाँ लगाई हैं, फरिश्तों की ड्यूटियाँ हैं, मुदब्बिरातिल अम्र फरिश्ते हैं, उनकी अपनी अपनी ड्यूटियाँ, हर एक की अपनी अपनी, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला किसी का मोहताज नहीं। इंसान को अल्लाह तबारक व ताला ने बनाया, उसका एक तरीका है, मसलन माँ और बाप, उसके ज़रिए से आगे इंसान की तख्लीक का सिलसिला चला, लेकिन अल्लाह ताला को उसकी भी ज़रूरत नहीं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को माँ और बाप के बगैर आपने अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया। और फिर जब लोगों ने समझ लिया कि अब तो माँ और बाप का ही सिलसिला चलेगा, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा फरमाया। ये मुज़ाहरा भी कुदरत का फरमाया, ये भी उसकी शान बेनियाज़ी है कि ये लोग इसके लिए मोहताज होंगे, मुझे इसकी एहतियाज नहीं है, मैं इसके बगैर इस कायनात बना सकता हूँ। और फिर अल्लाह जल्ला मजदुहुल करीम, माशाल्लाह माशाल्लाह, पूरी की पूरी जो इंसानियत है अल्लाह तबारक व ताला की फरमा बरदार बने, सही, अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमान बने, अल्लाह तबारक व ताला को इसकी भी कोई अल्लाह की शान बेनियाज़ी में कोई फ़र्क नहीं आएगा। मैं यहाँ एक और बात अर्ज करना चाहता हूँ। आम तौर पर अल्लाह ताला की ज़ात के लिए बेनियाज़ी के साथ एक लफ्ज़ बेपरवाह का बोल दिया जाता है, बोला जाता है। अगर तो इस मफहूम में हम बोलें तो मतलब ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन वो जो बेपरवाही का एक वो जो सेंस पैदा होता है ना, जो हमारी दुनियादारी की एक सेंस है, वो सेंस अल्लाह तबारक व ताला को मखलूक से मखलूक की बड़ी परवाह है, बड़ी परवाह, अल्लाह बड़ी परवाह वाला है। और कुरान में इरशाद फरमाता है, मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम मिन शकरतुम, मेरे बंदो मैंने तुम्हें अज़ाब देकर क्या करना है, अगर तुम शुक्र करने वाले बनो, अगर तुम शुक्र गुजार बनो तो मैंने तुम्हें अजाब देकर क्या करना है। सुभान अल्लाह, तो इसी तरह मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम मिन शकरतुम और मा कानल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम मुस्तग़फिरून, अगर इस्तिग़फ़ार करें तो फिर भी अजाब नहीं। अल्लाह तबारक व तआला को परवाह है, अल्लाह तो रहमती वसीअत कुल शय, अल्लाह की रहमत तो हर चीज से वसीअत। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, मुफ्ती साहब अल्लाह को बंदों की परवाह है। अगर जिस आम सेंस में हम कह देते हैं कि अल्लाह बड़ा बेपरवाह है, जिस तरह अभी बेनियाजी से शुरू हुआ तो मेरे जहन में एक बुजुर्ग की बात आई, वो कहते हैं कि अल्लाह को सिर्फ बेनियाज ही ना समझा करो, उसे बंदा नवाज भी समझा करो। सिर्फ बेनियाज कह देना उसकी शान का इजहार नहीं है, वो अगर बेनियाज है तो वो सबसे बढ़कर बंदा नवाज है। इस पर क्या कहिएगा? देखिए आप साहब ने इसी बात की तरफ इशारा किया कि उसकी बंदा नवाजियां इतनी हैं, अल्लाह अकबर, करम नवाजियां इतनी हैं, अल्लाह, और करम बालाए करम इतना है, क्या बात है। वो बेनियाजी का एक माना ये भी बयान हुआ है कि वो रहमान है वो रहीम है, अल्लाह अकबर कबीर, वो रहमान और रहीम है, वो रहम इतना फरमाता है, इतना फरमाता है। और बंदा नवाजी और बेनियाजी में मेरे जहन में ये आ रहा है कि असमद का माना एक ये बयान किया गया कि अल्लाह तबारक व ताला देता है देता है देता है, ना इस्तेहकाक देखता है, ना अहलियत देखता है, ना इत्तेबा और इताअत देखता है। ये है बंदा नवाजी कि वो हर एक को देता है, उसकी क्राइटेरियाज बिल्कुल अलग है, वो हर एक को कुल्लन नुमिद्दु हाउला व हाउला, वो ये भी नहीं देखता कि कौन मेरा इबादत गुजार है कौन शुक्र गुजार है, वो हर एक को नवाज रहा है, हर एक को अता कर रहा है। और उसकी शान बेनियाजी का एक मजर वो है जिसको आला हजरत ने बयान किया कि तबारक अल्लाह शान तेरी तुझी को जेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोश लंतरानी कहीं तकाजे विसाल के थे। यानी शान बेनियाजी का मतलब ये है, अब सब गुफ्तगू फरमा रहे थे तो मुझे एक जुमला उसमें याद आ रहा था, हमारे ग्रामर में हम पढ़ाते हैं दरस निजामी में, इस शान बेनियाजी का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व ताला के अफाल उसके अहकाम उसकी अताएं मुअल्लल बिल अगराज नहीं होती। हमारे हर काम की कोई ना कोई गर्ज होती है, इल्लत है। अल्लाह तबारक व ताला किसी गर्ज उसके किसी काम की कोई गर्ज नहीं है, वो जो कुछ देता है अपनी करम नवाजियों से देता है, वो जो कुछ अता फरमा रहा है अपने फजल से अता फरमा रहा है। उसने किसी के कहने पर कायनात नहीं बनाई, किसी के कहने पर किसी को हसीनो जमील नहीं बनाया, किसी के कहने पर किसी को गरीब और अमीर नहीं बनाया। याखलो को मा यशा, जो जिसे जो चाहता है बनाता है और जैसे चाहता है बनाता है।
और जिसको जैसे चाहता है वैसे रखता है, यानी तो उसकी डोमेन में किसी का कोई दखल नहीं, किसी का कोई दखल नहीं है, वो अहकामुल हाकिमीन है। अहकामुल हाकिमीन यही शान बेनियाजी, क्या बात है, आपने फिर खूबसूरत क्यों दे दिया मुझे कि उसकी डोमेन में किसी का कोई दखल नहीं है, क्योंकि वो अहकामुल हाकिमीन है, सबसे बड़ा हाकिम है, उसकी हुकूमत जाती है। हमारी उसकी बख्शी, हाँ, बाकी सबको उसी के अता से है, तो जब उसकी हुकूमत जाती है तो फिर उसको किसी की गर्ज क्या हो सकती है। अब आला हजरत ने जो कहा ना कि तबारक अल्लाह शान तेरी, तुझी को जेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोश लन तरानी, कहीं तकाजे विसाल के थे। आला हजरत कहते बेनियाज ऐसा है कि चाहे तो कलीमुल्ला जैसे पैगंबर को एक ही लम्हे में यक लख्त जवाब दे दे लन तरानी के अंदर, और बंदा नवाज ऐसा है कि महबूब को बार बार सदा आती है उदनो मिन्नी या मोहम्मद, उदनो मिन्नी या मोहम्मद, महबूब मेरे और करीब हो जा, और करीब हो जा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बहुत खूबसूरत पहले सेगमेंट में गुफ्तगू हुई है हमारी, और मुफ्ती साहब ने, हाफिज साहब ने बड़ी खूबसूरती से गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाया है। मैं दोनों को ममनून भी हूँ कि बहुत खूबसूरती से हमारे पहले ही सेगमेंट में इन्होंने इतनी शानदार गुफ्तगू से हमारे कल्ब और रूह में रोशनी उतारी। पहले सेगमेंट का मैं अगर खुलासा बयान करूँ नाजरीन, तो ये है कि अल्लाह बेनियाज भी है लेकिन वो हद से बढ़कर बंदा नवाज है। प्रोग्राम में एक मुख्तसर सा वक्फा। जी नाजरीन, आपका एक दफ़ा फिर खैर मकदम। रहमत एसार में दाता की नगरी लाहौर से आप लाइजा कर रहे हैं एयर वाईक्यू टीवी पर। हमें बढ़ना है जिक्र मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब। शहबाज भाई हमारे साथ हैं। शहबाज भाई, जिक्र मुस्तफ़ा का नगमा छेड़िए आज की इस पाकीज़ा ट्रांसमिशन में। लब पे नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है।
माशाल्लाह शहबाज भाई, खूबसूरत अकीदत। नाज़रीन, ज़िक्र मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपने मौजू की तरफ बढ़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान समदियत, आज शान खुदाबंदी के ज़ैल में हमारा मौजू है। अल्लामा हाफिज़ इरफानुल्लाह सैफ़ी की जानिब हम बढ़ेंगे। हाफिज़ साहब, अल्लाह ताला ने हमें ईमान लाने का हुक्म दिया, वो ईमान लाने वालों को जज़ा भी देता है और नाफरमानी करने वालों की सज़ा भी उसने मुकर्रर कर रखी है, तो क्या ये बात दुरुस्त है कि उसे हमारे ईमान तक की भी हाजत नहीं? पूरी दुनिया ईमान लाए तो उसे फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पूरी दुनिया अगर नाफरमान भी हो जाए, बगावत पर भी उतर जाए, तो उसकी शान खुदाबंदी पर फिर भी कोई हर्फ नहीं आता, इस पर क्या कहिएगा? जी बिल्कुल, हदीस कुदसी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है, लौ अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम व इंसकुम व जिन्नकुम कानू अला अत्का कल्ब रजुल वाहिदिन, अगर तुम्हारे पहले जितने लोग गुजर गए और जो जितने आएंगे क़यामत तक, वो सारे इकट्ठे हो जाएँ, इंसान जिन इकट्ठे हो जाएँ और एक मुत्तकी परहेज़गार के दिल की तरह सब तकवा वाले हो जाएँ, तहारत वाले हो जाएँ, और वो समझें कि उससे मेरी कोई बादशाहत में कोई फ़र्क आएगा कि इजाफा होगा, मेरी बादशाह में कोई उससे इजाफा होने वाला अकबर। और इसी तरह अगर पहले बाद वाले लोग इंसान और जिन सब के सब नाफरमान हो जाएँ और उनकी नाफरमानी की वजह से मेरी शहनशाहियत में, मेरी बादशाहत में कोई कमी आ जाएगी, तो बिल्कुल कोई कमी आने वाली नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे ईमान लाने से या हमारे नाफरमानी करने से अल्लाह तबारक व ताला के कारखाना कुदरत में ना तो कमी होगी ना इजाफा होगा। हमारे ईमान का फ़ायदा भी हमें है, और अल्लाह ना करे अगर हम नाफरमान होंगे तो उसका नुकसान भी हमें, अल्लाह की कुदरत में कोई। और फिर अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया कि अगर सारी कायनात एक मैदान में जमा हो जाए और मुझसे मांगने लग जाए और जो वो मांगते जाएं मैं सबको वो कुछ अता करता जाऊं, तो मेरे कारखाना कुदरत में इतनी भी कमी नहीं आएगी जितनी एक सुई को समंदर में भिगोया जाए और उसके नुक्के पे के एक पानी का छोटा सा कतरा लगता है। अल्लाह, तो अल्लाह ताला की बादशाहत तो कुदरत इस तरह, ये शान उसकी बेनियाजी है, क्या बात है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला वो अता फरमाता है और मेहरबानियाँ फरमाता है। किबला मुफ्ती साहब जब बयान फरमा रहे थे, मुझे हज़रत इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम का एक वाकया वो याद आ रहा था कि आपकी मेहमान नवाजी बहुत ज़्यादा मारूफ और मशहूर थी, और आप जब तक अपने दस्तरखान में किसी को बिठाते नहीं थे, अकेले तनहा खाना नहीं खाते थे। तो एक दिन कोई बंदा नहीं मिला, आप बाहर निकले, देखा एक बाबा जी जा रहे हैं, बुज़ुर्ग, उनको कहा बाबा जी आप कौन हैं, आपका दीन मज़हब क्या है? उसने कहा जी मैं तो बुत परस्त हूँ, मैं इस तरह हूँ। उसने कहा ठीक है चले जाओ, मैं तो मेहमान ढूंढ रहा था, क्योंकि अल्लाह वाला अल्लाह का बंदा मुझे मिले, अल्लाह का नाम लेवा मिले, मैं अपने दस्तरखान पे उसको बिठाऊं और मेरे साथ खाना, ठीक है तू जा, तू मेरे मतलब का बंदा नहीं। अल्लाह ताला की तरफ से वही आई है, फरमाया इब्राहिम 70 साल हो गए हैं मैं इसको खाना खिला रहा हूँ और ये मेरी नाफरमानी भी करता है, सब कुछ करता है, लेकिन इसको मैंने भूखा कभी नहीं रखा। तो हजरत इब्राहिम भागे दौड़े और जाके उस बंदे को तलाश किया और फरमाया तू मेरे साथ बैठ और बैठ के खाना। ये उसकी शान है, यानी अगर वो सारी कायनात को दे भी तो उसकी शान में कोई फर्क नहीं पड़ता, और अगर सारे नाफरमान भी हो जाए तो उसके कारखाने कुदरत में किसी तरह की कोई कमी नहीं आती। मुफ्ती साहब, बहुत खूबसूरती से हाफिज़ साहब ने सराहत की, मैं इसी बात को ही आगे बढ़ाना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो इबादत का हुक्म दिया, अमाले सालेहा का, नेकी के खैर के रस्ते पर चलने का हुक्म दिया, शर से बाज रहने का, बगावत से बाज रहने का हुक्म दिया, तो क्या ये सारे अमाले सालेहा, क्या ये सारे अवामर, क्या ये सारे नवाही जो हैं, इससे भी उसका कोई नफ़ा या नुकसान वाबस्ता नहीं है? इसी बात को आप मज़ीद आगे बढ़ा दीजिए। जी बिल्कुल, यही बात ज़हन नशीन रखनी है और इसी फ़र्क को मलहूज़ खातिर रखना है कि वो बेनियाज है, हम तो नियाजमंद है ना। बड़ी अगली बात कि अल्लाह तबारक व ताला की बेनियाजी का मतलब यही है कि वो किसी का मोहताज नहीं है, पूरी कायनात उसकी मोहताज है। लेकिन ये जो सवाल आपने किया, इसका जवाब यह है कि अल्लाह बेनियाज तो है नेकियों से और नेकोकारों से, लेकिन नेकी करने वालों से मोहब्बत करता है। अल्लाह हू अकबर। अल्लाह ने यह फरमाया वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इन्नल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तकीन। फरमाया अल्लाह मोहसिनीन को महबूब रखता है, मुत्तकीन से मोहब्बत करता है, इन औलियाउहू इल्लल मुत्तकून। फरमाया अपना दोस्त भी बनाता है तो अहले तकवा को बनाता है। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला की महबूबियत हासिल करना
ये है असल बात, और इसका रास्ता है उसकी इताअत, इसका रास्ता है आमाले सालेहा, इसका रास्ता है उसके अहकाम की पाबंदी, अवामिर की पाबंदी और नवाही से बचना। और उसकी शान समदियत के ज़िमन में मुझे एक बहुत ईमान अफरोज़ बात याद आ रही थी कि ये तो एक थ्योरेटिकल है टॉपिक, तो इसको हम डिस्कस कर रहे हैं, हमारी पब्लिक इल्मी उससे लुत्फ तो ले रही है। अब सवाल ये है कि उसकी शान समदियत का हमें पैगाम क्या है। वो जो मैंने ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि जिस तरह अल्लाह तबारक व ताला बगैर इस्तेहकाक, बगैर अहलियत के और बगैर कुर्ब के रिश्ते देखे अता फरमाता है, बंदे में उसकी इस सिफत का इजहार इस तरह होना चाहिए कि वो भी हर एक को दे और बगैर किसी गर्ज के दे, बगैर किसी लालच के दे, बगैर किसी तमा के दे, और फिर जब दे तो रियाकारी ना करे और दे तो उस पर एहसान ना जतलाए, दे तो ये ना कहे कि मैं शायद तुम्हारे ऊपर को बहुत बड़ा एहसान कर रहा हूं। ये है शान समदियत का इजहार बंदों में। मुफ्ती साहब, इसको हम यूं भी समझ सकते हैं कि जो बंदे हैं, मखलूक हैं, वो समद हो सकते हैं, असमद सिर्फ वही है। जी, ये बात ठीक है। इसी अंदाज में आप यूं कह रहे हैं कि उसकी समदियत की खैरात हमें इस खैरात, उसकी उसका अक्स, उसकी रिफ्लेक्शंस जो हैं वो इस तरह मिल सकते हैं कि हम इसको यूं अपना लें। अल्लाह तबारक व ताला की सिफात का इजहार होता है बंदों में। सही, अल्लाह तो कुछ चंद वो सिफात हैं जो सिफात मुख्तसा, जो जाती हैं, जो जाती हैं, ठीक है ना जी, वो सिफात सबूतिया समानिया मुख्तसा, तो बाकी अल्लाह तबारक व ताला भी समी है, बंदे भी सुनते हैं। अल्लाह तबारक व ताला रऊफ रहीम है, उसका महबूब भी रऊफ रहीम है। तखल्लुकु बिअख्लाकिल्लाह, बिल्कुल आपने कहा कि अल्लाह तबारक व ताला के ये जो सिफात हैं, ये इसका, इसकी खैरात और इसका फैजान, इसका नूर जी, बंदों जी, के अंदर नजर आना चाहिए। अब शान समदियत का जिस तरह मैंने कहा, अल्लाह फरमाते हैं युन्फिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह सुम्मा ला युत्बिउना मा अनफकु मन्नम वला अज़ा लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़नून। खर्च करने की बात तो सारे ही करते हैं ना। अब ये है यहाँ इजहार के, ऐसा नहीं है कि एक आप 2.5 किलो का थैला पकड़ा रहे हैं और 10 बंदे सेल्फी बनवा रहे हैं खड़े होकर, और जो बंदा वसूल कर रहा है, वसूल कर रहा है इज्जत नफ्स को कैसे पाए, ये है बात। और उसमें हमारी माएं बहनें बेटियां मजबूर होती हैं, लेकिन ऐसी सखावत का क्या फायदा, काश ऐसी सखावत ना की जाती। अल्लाह ये फरमाता है कि जो खर्च करे और उसके बाद ना तो एहसान जतलाए और ना दिखलावा करे, फिर है लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, फिर अजर है। और इसको इस नजरिए से करना चाहिए कि वफी अमवालहिम हक्कुन लिस्साइल वल महरूम। अल्लाह फरमाता है कि मालदारों के माल में मैंने साइलीन और महरूमीन का हक रखा है, हक रखा है, हिस्सा ही नहीं हक रखा है। तो मतलब यह है कि जो वसूल कर रहे हैं वो अपना हक वसूल कर रहे हैं, बशर्ते के मुस्तहिक को, जेन्युइन मुस्तहिक को, ये नहीं कि प्रोफेशनल हो। तो अगर वो मुस्तहिक है तो वो अपना हक वसूल कर रहे हैं, आप उसको दे रहे हैं तो आप अपना फर्ज अदा कर रहे हैं, उस पर एहसान नहीं कर रहे। दुरुस्त बात, बहुत खूब, बहुत खूब। हाफिज साहब, मैं सवाल आपके लिए ब्रेक से पहले छोड़े जाता हूँ कि जब हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत बेनियाज है, इस पर हमने काफी बात कर ली, तो वो खुद फरमाता है कि जब तुम में से एक कौम मेरा रास्ता छोड़ेगी, नाफरमानी की रविश इख्तियार करेगी, तो मैं दूसरी कौम वहाँ ले आऊँगा और उसको तुम्हारी जगह पे रख दूंगा। मैं ब्रेक में जाना है मुझे, और इसके बाद आके मैं आपसे जवाब का तालिब होऊंगा। रहमत सहर में शान खुदावंदी की शान समदियत का जिक्र करते हुए यहाँ एक मुख्तसर सा वक्फा है। जी नाजरीन, आपका खैर मकदम है। रहमत सहर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान समदियत का तज़किरा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शानों के ज़ैल में उसके तहत। सवाल मैंने वक्फे में जाने से पहले हाफिज़ साहब की खिदमत में पेश कर दिया था। हाफिज़ साहब जी, उसी बात से हमें जोड़िएगा। जी बिस्मिल्लाह रहमान, आपने जिस आयत की तरफ इशारा किया ना, मैं उससे अगले हिस्से पर जाने से पहले उससे पहले वाला हिस्सा पढ़ना मैं सआदत समझता हूँ। इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया वरब्बुकल गनीयु ज़ुर रहमा, अल्लाह तुम्हारा रब गनी है, बेनियाज है, लेकिन वो ज़ुर रहमा, वो रहमतों का मालिक है, वो रहमतों का मंबा और मरकज़ है। सही। और फिर उसने अपने कुछ उसूल और ज़वाबित लोगों को मुतारफ़ करवाए, और उसका कायदा है कि जो उसके फरमा बरदार होंगे अल्लाह तबारक व ताला उनको उरूज अता फरमाएगा। वअन्तुमुल आलौना इन कुन्तुम मुमिनीन,
عروج اور غربہ ان کو ہوگا جو اللہ کے فرما بردار ہوں گے, اور اللہ کا جو کارخانہ قدرت ہے اس کے قوانین اور اصول کے مطابق چلنے والے ہوں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عروج عطا فرمائے. سبحان اللہ. تو یہ جو ہے وہ اصول اور ضابطہ ہے, جب تک اللہ کے حکم کے مطابق ایک قوم چلتی رہے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو غلبہ دے گا, اور جب وہ اس کے احکامات سے انحراف کرے گی تو پھر وہ مغلوب ہو جائے گی. اچھا, ایک اور بات جو بڑی خوبصورت ہے وہ قرآن مجید کے اندر جہاں پر اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ غنی کا استعمال ہوا ہے اس کے ساتھ یا تو حلیم آیا ہے یا کریم آیا ہے اور یا حمید آیا ہے. سبحان اللہ. ایک آدھی جگہ پر ایسا ہوگا کہ غنی عن العالمین کا ذکر ہوا ہے, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا جہاں ذکر ہے وہاں پر غنی کریم کا ذکر ہے, اور پھر غنی حمید کا ذکر ہے, اور ابھی غنی ذو الرحمہ کا ذکر ہم نے پڑھا. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ غنی ہے لیکن ساتھ حلیم بھی ہے. اللہ بے نیاز ہے لیکن ساتھ کرم فرمانے والا. اللہ اکبر. اور اللہ تبارک و تعالیٰ وہ غنی ہے لیکن رحمتوں والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ غنی ہے لیکن وہ کریم بھی ہے, کرم فرمانے والا. اور جہاں پر سورہ محمد کے آخر میں ذکر فرمایا کہ تم یعنی بخل سے کام لیتے ہو اور تم خرچ نہیں کرتے, وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا انتم الفقراء, فقیر تم ہو اور اللہ تمہیں کہہ رہا ہے کہ خرچ کرو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو تمہارے خرچ سے بے نیاز ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے بخل سے بھی بے نیاز ہے. اللہ. تو پتہ یہ چلا کہ اگر ہم خرچ کریں گے تو ہمارا فقر ہمارا دور ہوگا, خرچ ہم کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے رزق میں وسعتیں عطا فرمائے گا, اور اس کو تو ہمارے خرچ کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. اور پھر دوسری بات جہاں پر تیسرے پارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارا اچھی بات کہہ دینا قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعہا اذی, تمہارا اچھی بات کہہ دینا اور معاف کر دینا یہ اس صدقے سے بہتر ہے کہ جس کے بعد تم اذیت دے رہے ہو, جس کی طرف قبلہ مفتی صاحب ارشاد. اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو بے نیاز ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کریم. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں جو تخلق اخلاق اللہ والی آپ نے بات کی ہے کہ اگر ہم غنی بے نیازی کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو ساتھ حلم کا مظاہرہ بھی کرنا چاہیے, ساتھ کریم بھی, تو ساتھ ہمیں کرم کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے, اور ساتھ ہمیں ہمارے اندر ایسے اوصاف بھی ہونے چاہیے جو قابل ستائش, جو حمد کے مالک ہوں, اور جو وجہ حمد بنے ہمارے اندر وہ اوصاف بھی ہونے چاہیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. خوبصورتی سے احاطہ کیا حافظ عرفان اللہ سیفی صاحب نے. ہمیں بڑھنا ہے ذکر مصطفیٰ کریم کی جانب, نسبتوں کے اس منبع اور مرجع کی جانب جس کے حوالے سے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا, جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا, وہ خسارے سے بچ گیا. ذکر مصطفیٰ کا نغمہ چھیڑ رہے ہیں الحاج شہباز قمر فریدی. بھر دو جھولی میری یا محمد, بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی, بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی, بھر دو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی, لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو, کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو, در پہ آیا
क्या खूबसूरत नौकरी है शहबाज भाई, सलामत रहिए। और मुफ्ती साहब किबला जब जिक्र किया है हजरत बिलाल का, अजान सहर का, ये रहमत सहर है, मुझे बेख्तियार याद आई हजरत अल्लामा की उन खूबसूरत कलमात की, हाफिज साहब किबला, जिसमें वो कहते हैं कि अजां अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, अजां अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज उसके नजारे का एक बहाना बनी, अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। हमारी सहरी की नशिस्तें इस एतबार से बड़ी बाबरकत और पाकीज़ा हैं के लुत्फ करम का एक फरावा समुंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमें यहाँ बैठे नसीब होता है, महसूस होता है और हमारे कल्ब और रूह में रोशनी उतारता है और यही रोशनी अल्हम्दुलिल्लाह नाजरीन के सीनों तक भी पहुँचती है। मुफ्ती साहब किबला, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। एक मंजर है जिस तरह शहबाज भाई के इस कलाम में बड़े मनाजिर थे, एक अजान बिलाली का है, एक हाशर का है, आका की आमद का है, अपनी पूर्णम आंखों का है, इस्तकासे का है। एक मंजर ये है कि अल्लाह का घर है, मक्का का शहर है, एक नाफरमान हमला करता है, अल्लाह अपनी मदद अबाबीलों के जरिए उतारता है, क्या ये सारा मंजर भी उसकी बेनियाजी का मजहर है कि वो अबाबीलों का लश्कर उतार कर अपने घर की हिफाजत भी फरमाता है और अपने बंदों की मदद भी फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कुरान पाक में, वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु। अल्लाह अकबर। महबूब, आपके रब के जो लश्कर हैं उनको सिर्फ आपका रब ही जानता है। वो लश्कर कितने हैं, कैसे हैं, कहां कहां हैं, कब भिजवाता है, कब इस्तेमाल फरमाता है उन्हें, और फिर उनसे क्या क्या काम लेता है। मुफ्ती साहब किबला, अब यहाँ ये बात बड़ी काबिल गौर है कि अल्लाह उस हस्ती से फरमा रहा है जो कायनात में अल्लाह के बाद सबसे उलूम का मंबा और जखीरा है, उनको इरशाद करके कहा जा रहा है महबूब आपका रब जानता है। तो इसका मतलब कुर्बान जाइए, ये इसका मतलब ये है कि अल्लाह के लश्कर कितने होंगे, हाय हाय हाय, कौन ख्याल कर सकता है। अल्लाह, आप बताइए कि जिस रब के लश्कर इतने हों और उन लश्करों में एक लश्कर का नाम अबाबील हो, हाय हाय, तो वो असमद नहीं होगा तो और क्या होगा। क्या बात है, यानी यहाँ कोई भी दुनिया का हाकिम हो, कोई भी जो है वो सल्तनत का फरमा रवा हो, तो वो अपनी तैयारी में रहता है और फिर जब उसको कोई चैलेंजेस दरपेश होते हैं, कोई मुल्क कोई दुश्मन हमला आवर हो, तो उस वक्त फिर वो अपने लश्करों का जायजा लेता है। तो जाहिर है उस वक्त उसको बहुत सारा कुछ करना पड़ता है, क्योंकि वो मोहताज है, क्योंकि उसके लश्कर लिमिटेड हैं,
क्योंकि वो बहुत महदूद वसाइल के साथ हाकिम है और अल्लाह तबारक व ताला अहकामुल हाकिमीन है, जिसकी ना सल्तनत की हद है, जिसके ना कोई वसाइल की हद है, ना कुव्वतों की हद है, ना कुदरतों की हद है, ना लश्करों की हद है। तो वो अल्लाह तबारक व ताला बेनियाज ही होगा। पहले सवाल में भी जो आपने आप सब से सवाल किया और उसमें एक वो आया करीम आप सब ने पढ़ी और दूसरी सूरह मायदा की आयत नंबर 54 है जिसमें अल्लाह तबारक व ताला ये इरशाद फरमाते हैं अपने लश्करों की बात करते हुए कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्दा मिनकुम अन दीनिही फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूना अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह व ला यखाफूना लौमत लाइम ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। अल्लाह फरमाता है अहले ईमान, ईमान ले आए हो तो अपने लिए लाए हो, जहां से हम चले थे ईमान लाए हो तो अपने लिए लाए हो, इसका नफा भी तुम्हें है, इसका नतीजा भी तुम्हारे लिए है। अब साबित कदम रहना, अगर कोई उफ्ताद पड़े मुश्किल आ जाए तो साबित कदम रहना, इस्तेकामत का मुजारा करना। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है मैं यर्तद्दा मिनकुम अन दीने, अगर तुम में से कोई अपने दीन से मुर्तद हो गया, फिर गया, तो मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है। यह है शान बेनियाजी। फरमाया मुझे उसकी कोई हाजत नहीं है। क्यों? फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूना, मेरे पास तो वाफर स्टॉक मौजूद है। अगर कोई फिर गया तो मेरे पास एक ऐसी कौम मौजूद है, मैं उन्हें मैदान में उतार दूंगा। और फरमाया वो ऐसी कौम है जो अल्लाह रसूल से मोहब्बत करती है, अल्लाह रसूल उनसे मोहब्बत करते हैं, और वो अल्लाह की राह में जान देते हुए जर्रा बराबर भी दरेग नहीं करते। और हजरत ख्वाजा हसन बसरी मौलाए कायनात करम अल्लाह वजहुल करीम के शगिर्द रशीद, वो इस आयत की तफसीर में जो हाफिज इब्ने कसीर ने नकल की है, वो कहते हैं ये अल्लाह तबारक व ताला ने जिन पर फख्र फरमाया है ना, जिन पर मान जताया है, जिनका दिखावा दिया कि मेरे पास स्टॉक है, मेरे पास लोग हैं, रिजर्व फोर्स है, फरमाते हैं इससे मुराद जानते हो कौन है? हजरत ख्वाजा हसन बसरी कहते हैं, कहते हैं इससे मुराद है अबू बकरिन व असहाबहू, अबू बकरिन व असहाबहू, इससे मुराद है अबू बकर और अबू बकर के साथी मुस्तफा के सहाबा, वो सहाबा जिनके बारे में कहा गया कि रोहबानुम बिल्लैल व फुरसानुम बिन्नहार, वो रात के राहिब थे और दिन के मुजाहिद थे। तो अल्लाह तबारक व ताला के जो लश्कर हैं, चूंकि वो लातादाद हैं, चूंकि वो अनगिनत हैं, चूंकि उनकी क्वालिटी क्वांटिटी किसी का किसी को कोई अंदाजा नहीं है, लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला अहकमुल हाकिमीन है और बेनियाज है। वो चाहे तो अबाबीलों से हाथी मरवा दे और चाहे तो मच्छर से नमरूद का खात्मा करवा दे, ये अल्लाह के लश्करों की एक छोटी सी झलक है। अल्लाह अकबर, क्या बात, अल्लाह की शान समदियत का तस्करा है। और रहमत सहर में यह एक मुख्तसर सबक था। नाज़रीन आपका खैर मकदम है, रहमत सहर की इख्तितामी घड़ियां हैं दाता की नगरी लाहौर से। हमारा आज का मौजू सखन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान समदियत, उसकी पाक शानों में से एक बड़ी अजीम शान का जिक्र, शान समदियत। मुझे बढ़ना है हाफिज़ इरफानुल्लाह सैफी साहब की जानिब। हाफिज़ साहब क़िबला, अभी तक जो गुफ्तगू हमने की है इसका लुब लबाब ये है, खुलासा और ततिमा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज़ है, उसे मखलूक की किसी भी कार्रवाई की किसी भी अमल की कोई परवाह नहीं, वो बेनियाज़ है इन सारी चीज़ों से। लेकिन इसके साथ साथ जब कोई ईमान वाला उसका फर्मा बरदार होकर और उसके बताए हुए रस्ते पर चलता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन रस्तों पर चलने वालों की मदहा भी करता है, सताइश भी करता है, उनको इनामात भी बताता है और जजा का वादा भी करता है। इस हवाले से क्या कहिए? जी बिल्कुल, कुरान मजीद के अंदर अगर हम इसी आज के टॉपिक के हवाले से जो ख़ास लफ्ज़ अल्लाह का इसमें मुबारक सिफाती नाम गनी का ज़िक्र हुआ है, अगर हम मुख्तलिफ आयात को देखें और उसके सियाक व सबाक को देखें तो वो सिफात हमें अपनानी चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला ने उन पर अपना फ़ज़ल भी फरमाया, जिस तरह सबसे पहले ख़र्च करने के हवाले से ज़िक्र हुआ और ख़र्च करने पर ना अज़ियत दे ना एहसान जतलाए इसका ज़िक्र हुआ, फिर शुक्र करने के हवाले से ज़िक्र हुआ कि जो शुक्र करता है वो शुक्र भी अपने लिए करता है और अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं मज़ीद नेमतों में इजाफ़ा करूँगा, वहाँ भी अल्लाह की बेनवाज़ नियाज़ी का ज़िक्र हुआ।
پھر سورہ محمد کے اندر خرچ کرنے کے حوالے سے اور بخل کے حوالے سے, اور سورہ لقمان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا, اور پھر سورہ نمل کے اندر اس کا ذکر ہوا جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ کریم بھی ہے, اللہ رحیم بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ حلیم بھی ہے, اور یہ سارے اس کی کرم نوازی کے مختلف پہلو ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر فرماتا ہے. صحیح. تو اس کی بے نیازی اس طرح کی نہیں ہے کہ انسان بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ سے الگ ہو سکتا ہے یا اللہ انسان سے الگ ہے, نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق انسان کے ساتھ, اور انسان اللہ سے تعلق جوڑے, اور اس رستے پر جس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا, اور جو اہل اللہ کا رستہ ہے, اہدن الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, اگر ہم انعام یافتہ لوگوں کے رستے کو اپنائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے مستحق بنیں گے, اللہ کی کرم نوازیوں کے مستحق بنیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بے نیازی سے جو جڑی ہوئی دیگر صفات قرآن میں سات ذکر ہوئی ہیں, وہ اس کی کرم نوازی کے مختلف پہلو ہیں, اور ہمیں ان سے فیض حاصل کرنا چاہیے. درست. بہت شکریہ حافظ صاحب. مفتی محمد طاہر تبسم قادری صاحب کی جانب بڑھنا. مفتی صاحب, جو بھی گفتگو آغاز سے اسلام تک ہمیں میسر ہوئی, اللہ کے فضل اس کی توفیق سے میسر ہوئی, الحمد للہ قیمتی باتیں ہمارے ناظرین تک پہنچی. آپ اس ساری گفتگو کا جو خلاصہ کلام ہے, ایک پیغام کی صورت میں کیسے نشر کرتے ہیں ہمارے ناظرین کے لیے؟ جی بے شک, ہمارے لیے اس ٹرانسمیشن میں یا اس پاکیزہ ذکر میں کیا, ایک تو بات وہ تھی جو ابھی حفظ صاحب نے بھی کی, صحیح, کہ ہمیں بھی وہ لوگوں پر, اللہ کے بندوں پر خرچ کرتے ہوئے, مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہوئے بے نیاز ہو کر خرچ کرنا چاہیے. درست. صلہ ستائش کمپنسیشن کی توقع نہیں رکھنی چاہیے. اللہ اکبر. یہ کہ مجھے ریٹرن کیا ہو, یعنی کہ اللہ کی اس صفت سے ہمیں یوں خیرات. جی ہاں, ہم تو جنازہ بھی پڑھتے ہیں کسی کا, تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے باپ کے جنازے میں آیا ہے کہ نہیں. اللہ اکبر کبیرہ. اور ہمارے ہاں جو نیوتے کا سسٹم ہے, ہم تعزیت بھی اس کی کرتے ہیں, جا کے بیمار پرسی بھی اس کی کرتے ہیں جو ہمارے پاس آیا ہو. کبھی کوئی کام اللہ کی رضا کے لیے بھی کیا کریں, بے نیاز ہو کر بھی کیا کریں, ایک پہلو یہ. دوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو شان سمدیت ہے, اور اللہ الصمد کا یہ پاکیزہ کلمہ جو ہے, یہ پکار پکار کر اعلان کر رہا ہے لوگوں, ڈرتے رہو اس سے, وہ بڑا بے نیاز ہے. اللہ اکبر. اگر وہ عروج دے سکتا ہے تو پلک جھپکنے میں وہ تمہارے عروج کو زوال میں بھی بدل سکتا ہے. وہ اگر اقتدار دے سکتا ہے تو اقتدار لے بھی سکتا ہے, طاقت دیتا ہے تو طاقت چھین بھی سکتا ہے, دولت دیتا ہے تو دولت لے بھی سکتا ہے, حسن دیتا ہے تو حسن چھین بھی سکتا ہے. لہذا جس کے پاس اللہ کی دی ہوئی جو نعمت ہے, یہ اس کی عطا ہے, یہ اس کا فضل ہے, یہ اس کی طرف سے امانت ہے, ہر حال میں اس امانت میں دیانت کا خیال کریں اور اللہ سے ڈرتے رہیں. او جبار کہار کہاوے ہیں, کدے روڑ چھڑے دودھ کڑیا, قل اللہم مالک الملک کا یہی اعلان ہے کہ یہ اقتدار اللہ کی امانت ہے, یہ طاقت اللہ کی امانت ہے, کسی کو منصب ملا ہے تو اللہ کی امانت ہے. وہ بے نیاز ہے, وہ دیتا ہے تو تب بھی نہیں دیکھتا, اور معلل بالاغراض ہے ہی نہیں. بالکل صحیح. اور جب لیتا ہے تو پھر بھی لیتے ہوئے یہ نہیں سوچتا کہ میں اس سے یہ منصب چھین لوں گا تو یہ کیا کہے گا اور کیا کرے گا, کیونکہ کوئی اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اور آخری بات یہ کہ غنی اور الصمد جو ہے نا, یہ دونوں مترادف نہیں ہیں. صحیح. یہ قرآن پاک کے دو الفاظ ہیں, تو الفاظ کا تنوع معنی کے تنوع پر دلالت کرتا ہے. بالکل ٹھیک. جب الفاظ الگ الگ ہوں, جو اسمد بے نیاز ہے اس کے لیے ہمارے ہاں جو ہماری عرف میں بھی اور عربی گرامر میں بھی اس کا مترادف لفظ استعمال ہوتا ہے مستغنی. بالکل ٹھیک ہے. جب ہم کہتے ہیں اس کی شان استغنا دیکھو, تو مستغنی کہتے ہیں اسمد کا مترادف بے نیاز, اور غنی کا معنی ہے کہ جو تمام خزانوں کا مالک ہے. واللہ الغنی وانتم الفقراء, اللہ خزانوں کا مالک ہے, تم محتاج ہو اس کے. تو اب جو خزانوں کا مالک ہوگا, ظاہر بات ہے وہ بے نیاز ہوگا, کیونکہ اس کو کسی سے لینے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے خزانے اتنے ہیں. وہی جو حفظ صاحب نے حدیث قدسی جامع ترمذی کی جس کا حوالہ دیا تھا کہ اللہ فرماتا ہے کہ لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, فرمایا پہلے اور بعد والے انسان اور جن سارے کے سارے ایک میدان میں جمع ہو جائیں اور ہر ایک مجھ سے مانگے
और अपनी हाजत मांगे, हर एक की हाजात अलग अलग हों, मैं हर साइल को उसकी हाजत के मुताबिक अता कर दूं। फरमाया फिर भी मेरे खजानों में जितनी भी कमी नहीं हो सकती, जितनी सुई को समुंदर में डुबोया जाए तो उसके नक्के में जितना पानी आता है, यानी आता ही नहीं है, ठहरता ही नहीं है। फरमाया मेरे खजानों में इतनी भी कमी नहीं है। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर कबीरा। बहुत शानदार गुफ्तगू की है हमारे आज की नशिस्त में हमारे दोनों मुअज्जज़ और मुकर्रम स्कॉलर्स ने। खुलासा कलाम नाज़रीन यही निकलता है कि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान समदियत की बहसियत मखलूक खैरात यूं पानी है कि कभी कभार किसी जजा के बगैर, किसी बदले, किसी सताइश, किसी मदहा और किसी इनाम के लालच और आजर के बगैर उसकी मखलूक की खिदमत करनी है। फिर देखिए ज़िंदगी में ये कीमती काम अल्लाह हशर के दिन कैसे ज़िंदा करता है और कैसे इनका इनाम अता करता है। मुझे एक दुआ पर आमीन की गुजारिश करनी है अपने ऐवान से भी और पूरी दुनिया के नाज़रीन से भी। हमारे कैमरामैन हैं हमारे छोटे भाइयों की तरह साजिद खटक साहब, उनके छोटे भाई गुर्दों के आरजे में मुब्तला हैं, बड़े संगीन मरज में मुब्तला हैं, बड़ी तकलीफ़ और अजियत में हैं। आप सारे अहबाब दुआ कीजिए कि अल्लाह हमारे उस नौजवान भाई को सलामत रखे, ज़िंदगी की सांसें उसे इनायत फरमाए और उनके घर की, साजिद भाई के घर की खुशियाँ सलामत रहें। रूफ़ी साहब की अहलियत उनके दामाद के लिए भी दुआ है, अल्लाह उन्हें भी शिफाए कामिला अता फरमाए। और जितने नाजरीन हम सब दुआओं के मोहताज हैं, जिस जिस हाजत के लिए अल्लाह सबकी हाजतों को पूरा फरमाए। मैं बहुत शुक्रगुजार कारी मोहम्मद रफीक नक्शबंदी, मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी, हाफिज़ इरफानुल्लाह सैफी, अलहाज शहबाज़ कमर फरीदी, मुनवर भाई, बाबर साहब, उमर और ज़ीशान, आप सारे अहबाब का भी बहुत शुक्रिया। आपका मेज़बान सफदर अली मोहसिन भी इजाज़त का तलबगार। शहबाज़ भाई के कलाम को सुनने के बाद इंशाअल्लाह हम शहर लाहौर से शहर कराची की तरफ बढ़ेंगे। मोहम्मद रईस अहमद ट्रांसमिशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह की शान समदियत का इजहार, छः मिसरों का बंद मुसद्दस का, मुफ्ती साहब, हाफिज़ साहब, कारी साहब और शहबाज़ भाई। बंद बड़ा खूबसूरत है मुफ्ती साहब, आप लुत्फ़अंदोज़ होंगे। और ये बंद है सैयद मोहम्मद नसरुम मिन अल्लाह काज़मी का, समाअत कीजिएगा। वो लिखते हैं, तेरी मर्जी है तू गर खुश को चाहे तो तर कर दे। शान समदियत शहबाज भाई, तेरी मर्जी है तू गर खुश को चाहे तो तर कर दे, गुलिस्ता को करे सहरा तो जर्रे को गौहर कर दे। गुलिस्ता को करे सहरा तो जर्रे को गौहर कर दे, गदा को चाहे शह कर दे तो शह को दर बदर कर दे। गदा को चाहे शह कर दे तो शह को दर बदर कर दे, गदा को चाहे शह कर दे तो शह को चाहे दर बदर कर दे, जहालत पुर असर कर दे, खिताबत बे असर कर दे। मुफ्ती साहब आपके शोबे का जुमला है, ये बेनियाज है ना। मैं फिर इसी मिसरे को वापस लाता हूँ, गदा को चाहे शह कर दे तो शह को दर बदर कर दे, जहालत पुर असर कर दे, खिताबत बे असर कर दे, जहालत पुर असर कर दे, खिताबत बे असर कर दे। और मग्ज देखिए बंद का बैत जो है, जबान से हमने अहमद की सुना है के अहद तू है, जुना से जबान से हमने अहमद की सुना है के अहद तू है, वलम यू लद सिफत तेरी है और तन्हा समद तू है। वलम यू लद सिफत तेरी और तन्हा समद तू है, समद तू है। अल्लाह की शान समदियत की खैरात हम सबको नसीब हो। बढ़ते हैं आज की नशिस्त के आखिरी कलाम की जानब। शहबाज भाई कौन सा कलाम पेश कीजिएगा, बिस्मिल्लाह फरमाइए। इल्हाम है जहां तेरा खुदा मल खुदा।
भटकी हुई प्यास हूँ, मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी रागुजर, सिदरा नजर आएगा, तेरा नजर आएगा।